तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू अनदर वीडियो। जो भी है आप खेलने वाले कार रेसिंग गेम। तो अभी हमसे अपना जेंडर पूछ रहा। मेरा जेंडर मैंने एक्सपेक्ट तो मैं अच्छा एक करना पहला बताना था ना। तो मेरी भाई हो गया। अच्छा तो भाई प्ले। और ये गेम मैंने पहले भी खेल रखी है, तो चलो फिर से खेलते हैं। सिंगिंग का खेलो कैसे। अभी हम चलेंगे कार रेसिंग। अरे भाई बताओ कैसे करना क्या है। अरे करना क्या है वो तो बताओ। रिस्टार्ट करो भाई, मैं कैसे रिस्टार्ट कर रहा हूँ मैं गेम को भाई। रिस्टार्ट कर रहा हूँ मैं गेम को। अरे हाँ पता है खेलना आता है मुझे। तो आता है मुझे खेलना। ओहो नहीं छोड़ो ना, ऐड आ जाता पहले। हट वाली चीज ना बहुत मस्त है। तो स्टार्ट है। और पहले मैच में मैं इतने दूर पहुंच गया था। 8 पहला था। नहीं सारी 8 तुम पूरी करो, उसके बाद मैं गेम खेलूंगा। सारी 8 तुम पूरी कर लो। इसको हटाओ, इसको बंद करो। हो गया, अब नहीं आएगा। अब देखता है तो नहीं आएगा। चलो भाई ये जो आपको दिख रहा है ना, ये मैं हूँ। ड्राइवर मैं नहीं, वो कोई न्यू बंदा है। एल्प्स अच्छा है। वो रेड वाली कार मेरी है, ये वाली। हटो भाई हटो मुझे आगे जाने दो। अरे हटो भाई, हटना। अरे हटो, अरे भाई हटो ना, हट। तो फिर से मैंने एक नई शुरुआत की छोड़ने से। मैंने भाई दूसरे वाले को छोड़ दिया, अब इसको भी छोड़ना पड़ेगा। अरे यार क्या है यार, ये लोग छोड़ो किसी और रास्ते बता रहे, मैं किसी और। अब मैंने ना वो सब कहाँ भाई, मुझे छोड़ को मत देना। अभी आ रहा हूँ मैं, अभी तुम्हें मारने आ रहा हूँ भाई। टक्कर देकर मारूंगा, समझो। अभी फिनिश लाइन क्लोज नहीं है, डोंट वरी, मैं जीत सकता हूँ। थोड़ा टाइम है।
वो लोग वहाँ चले गए, हम लोग यहाँ से पूरी करेंगे रेस। तो वहाँ क्यों गए, वहाँ से ज़्यादा जल्दी हो सकता है आने के लिए। अरे नहीं भाई, नहीं आना मुझे, नहीं आना, हट हटो। अरे फट भी जाओ यार। हट हट। ओए ओए चीटर, चीटर आगे नहीं जाना। चीटर बाबू कौन, चीटर बाबू। अरे भाई आगे मत जाओ यार प्लीज, मुझे भी खेलना है भाई, मुझे जीतने दो। ओए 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 ओए, चल बच्चा, मैं सेकंड आया, बस थर्ड आएंगे, फोर्थ जो भी आएंगे। मैं यहाँ पर हूँ, यू और इसमें 2 मिनट और 1 सेकंड पर रेस्ट पूरी करी मैंने। 2 मिनट 1 सेकंड 8 मिनट है। अच्छा खेलता हूँ नहीं करना, नॉट बैड। नहीं हट भाई, तो मैं कहूँ हाँ ये रहा मैं this is me, no this is me। ये वाला खेलते चलो मेरे पास। तो मैं हमेशा सबसे पीछे क्यों रहता हूँ, कभी तो आगे डाल दिया करो। मैं अच्छा हम पीछे डालते थे ग्रीन वाले का मेरे भागो। इसमें तो भाई मुझे सच में हराना है लोगों को। ये पीछे छोड़ दो, पीछे छोड़ दो, पीछे छोड़ दो। यार प्लीज रुक जाओ यार मेरे लिए। चलते रहो चलते रहो चलते रहो चलते रहो। ओहो गाड़ी ठुक गई, गाड़ी ठुक गई, गाड़ी ठुक गई, गाड़ी ठुक गई। पीछे छोड़ना पड़ेगा उनको तो। भाई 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 भाई, ओ नहीं चलो भाई भागते, भागो भागो भागो, बस फिनिश ना आ जाए। यार ये क्या बात हुई, कुछ भी। दो लोगों को मैंने पीछे छोड़ा, दोनों कभी भी आ गए। तो मुझे का बस एक रो भाई
जिंदगी को ले रहे हो। इसको छोड़ो, आगे चलो। भाई सबको ना ठोक दो तो ना तुम ना आगे पहुंच जाओगे। और वाला बंदा जिसको मुझे हराना है, बहुत ही अच्छा आता है यार। पीछे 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 तो कुछ ना कुछ करके पीछे जाना ही पड़ेगा। तो थोड़ा पास आगे से लग रहा है मैं अभी इसको हरा दूंगा। लग रहा है बाय चांस कुछ लग रहा है कि मैं इसको हरा सकता हूँ। बाय चांस है, बाय चांस। अरे यार फिर से सेकंड आया। मैं फिर से सेकंड आया यार। तो क्या मैं गाड़ी वाला कर सकता हूँ, बाइक वाला, कैमरे वाला कर सकता हूँ। इंटरनेट को अवेलेबल प्लीज मेक योर फोन ड्राइव करेक्ट तो नेटवर्क। ओ अभी मैं समझा, मैंने तो बंद करा है। ओ अभी मैं समझा क्यों ना होने वाला पता ही नहीं। क्योंकि जैसे ही काम करो आज तक तमाशा मेरे बेटा क्या आता है। ये लो भाई आज। तो गाइस फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय टाटा। हाँ मैंने बताया नहीं कि मैं वीडियो खत्म करने वाला हूँ, तो बाय बाय टाटा गुड बाय। और हाँ सब्सक्राइब करके जाना।